लाखों करोड़ों दरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। मैं हूं अमेरिका से सिकंदर चौधरी। मैं पहले आपको एक जोक सुनाता हूं, फिर जोक से रिलेटेड एक हकीकी और सच्ची कहानी। एक बंदे ने मोटरसाइकिल ली और वो सड़क पे जा रहा है और चलते चलते गाड़ी वाले से पूछता है, पाजी कभी मोटरसाइकिल देखी है? गाड़ी वाले को बड़ा गुस्सा आया कि यार मैं गाड़ी पे जा रहा हूं तो ये मुझे कह रहा है कभी मोटरसाइकिल देखी है। गाड़ी वाले ने गुस्से से गाड़ी तेज कर ली। इसने फिर पीछे से रेस दी और उसके करीब जाके कहता है, पाजी कभी मोटरसाइकिल पे बैठे हो? गाड़ी वाले को बड़ा गुस्सा आया। गाड़ी वाले ने फिर एक्सीलेटर दिया और गाड़ी तेज कर ली। ये फिर उसके पीछे जा कहता है, और भाजी ਤੁਹਾਨੂੰ मैं पूछ रहा कदी मोटरसाइकिल देखी जे? उसने इतनी स्पीड की कि ये उसे पहुंच ना पाए। आगे जाकर उसने शीशे में देखा कि वो मोटरसाइकिल वाला धाड़ किसी चीज में लगा और सड़क पे पड़ा। उसने अजराए हमदर्दी गाड़ी अपनी रिवर्स की और आके पूछा, क्या हुआ? तुम क्यों मुझसे पूछ रहे थे कि पाजी कभी मोटरसाइकिल देखी है, कभी मोटरसाइकिल चलाई है? कहेगा, मैं इसलिए पूछ रहा था कि इसकी ब्रेकें कहाँ होती हैं। मेरे एक अजीज रेलवे में अफीसर थे। रेलवे वालों की रिहाइश बिल्कुल उनकी ऑफिस के साथ मलहका रेलवे कॉलोनी में होती है, तो घर से ऑफिस का जो होता है ना सफ़र बड़ा करीब होता है, तो लिहाजा उन्हें कभी कन्वेंस की ज़रूरत नहीं पड़ी थी। लेकिन हसरत थी, एक ख्वाहिश थी कि मैं कभी मोटरसाइकिल ख़रीदूँगा और चलाऊँगा। जब ये मेरे अजीज़ रिटायर हुए तो पैसे घर रखने के बाद कुछ मखसूस रकम ली और मोटरसाइकिल मार्केट में चले गए। वहाँ एक डीलर के बाहर होंडा CD70 पुराना गोल्ड टैंकी वाला मैरून कलर का सेकंड हैंड खड़ा था। इन्होंने पूछा, ये कितने का? सौदा होने के बाद इन्होंने पैसे उसके हाथ में पकड़ाए और कहा कि ये चलता कैसे है। उसने किक मारी, गियर का पता था, गियर दबाया, पहला गियर लग गया। अब शुक्र है मोटरसाइकिल का रुख शहर की तरफ नहीं था, मोटरसाइकिल का रुख था नए लारी अड्डे की तरफ, और ये सड़क आगे फिर लाहौर रोड को मिल जाती है। अब ये आगे आगे और स्कूटर बेचने वाला पीछे पीछे, लोग भी कोई साइकिल पे कोई पैदल दौड़े जा रहा है। कई समझते कि पता नहीं ये बाबा जी कोई एक्सीडेंट करके आए हैं, कुछ समझते कि पता नहीं मोटरसाइकिल चोरी हुआ। 12 लोग पीछे पीछे, बचो हटो हटो बचो हटो बचो करते करते जब नए अड्डे के पास ये पहुंचा तो आगे कुछ लोगों ने हाथों में हाथ डाल के इनको रोकने की कोशिश की। जब उन्होंने देखा कि बाबा ऊपर ही चढ़ रहा है तो ये ब्रेकें नहीं लगा रहा, तो उन्होंने अपनी जान बचाई। मोटरसाइकिल सड़क से फिसल कर एक कच्ची सड़क पे चढ़ गया। कच्ची सड़क पे जाते जाते फिसला और एक दरख्त में लगा। चोटें आई, लेकिन मुस्कुरा रहे थे फातिहाने अंदाज में। जब लोग पहुंचे उनके पास तो खुशी से उनका चेहरा जो है ना चमक रहा था और सबसे कह रहे थे, मैंने ज़िंदगी में पहली दफ़ा मोटरसाइकिल चलाई है और बंद नहीं हुई, मैंने चला ली है। बहरहाल उसे शोरूम में लाए, कहा कि बाबा जी शनाख्ती कार्ड दो, तुम्हारे नाम पेपर करें। ये कोई तरीका तो नहीं जिस तरीके से आप मोटरसाइकिल ले उड़े हैं। तो वो कहने लगे कि मुझे क्या पता था, जैसे किराने की दुकान से चीज़ खरीदते हैं और पैसे देते हैं। मैंने कीमत पूछी, पैसे तुम्हारे हाथ में दिए और मैं चल पड़ा। रास्ते में
जहाँ जहाँ सर्किट ब्रेकर आया जंप लगा और पाँव गेयर पे लगा, दूसरा तीसरा चौथा, ओ मैं उड्डी उड्डी जावा हवा दे नाल। ये वाकया अमरोज़ अखबार में भी आया। तो जब वो मेरे अजीज़ ज़ख्मी थे तो मैं उनके घर गया उनकी खैरियत दरियाफ्त करने। उन्होंने कहा ये मेरा 104 जहाज खड़ा है और बस आज के बाद ना इसे चलाना है ना बेचना है। तो वाकई जो बात तुमने सुनी है वो बिल्कुल सही है। उसके बाद से लेके आज तक मेरे अजीज वो फोत हो गया लेकिन मोटरसाइकिल वहीं घर पे खड़ा है उनकी निशानी के तौर पे। तो ये है बिल्कुल सच्चा वाकया, इसमें कोई डाउट नहीं है, कोई गलत बयानी नहीं है। जैसे हुआ, जैसे सुना, जैसे अमरोज़ अखबार में पढ़ा, मैंने बयान कर दिया, बिल्कुल सही वाकया। फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।